ये अभी हम पिस्टन रिंग का गैप सेट करते हैं। अभी जो ओरिजिनल गैप था पिस्टन रिंग का वो तो काफ़ी कम है, तो एज पर मैनुअल हमको ये गैप रखना है। जो भी क्रोमियम रिंग है उसका 40 टू 45 के बीच में, और ये ऑयल रिंग है उसका थोड़ा सा कम रखना है। ठीक है, तो अभी मैं इसका जो पिस्टन रिंग थे इसको थोड़ा सा ट्रिम डाउन करूँगा। मेरे पास ट्रिमल टूल है, मैं इसको थोड़ा सा मतलब ऐसे ऐसे ट्रिम डाउन करूँगा। यहाँ पे हम अब ऑयल रिंग का गैप 0.25 टू 0.40 रखेंगे, और बाकी जो क्रोमियम रिंग का और टॉर्शन रिंग का गैप है वो 0.30 टू 45 के बीच में रखेंगे। हमको क्रैंक सरफेस अच्छे से क्लीन कर लेना है, और मैं यहाँ पे ना ऑयल की जगह ऑयल एडिटिव यूज़ कर रहा हूँ इंजन असेंबली के लिए। थ्रस्ट बेरिंग चिपकाने के लिए मैं थ्रेड लॉकर यूज़ कर रहा हूँ। इसके अलावा आप एयरटाइट भी यूज़ कर सकते हैं। मेन बेरिंग सपोर्ट प्लेट को हम 23 mm टॉर्क से टाइट करेंगे ताकि वो इवनली टाइट हो। क्रैंक का फ्री प्ले हमें 0.12 टू 0.37 के बीच में होना चाहिए, जबकि मेरा जो है वो अप्रॉक्स 40 के आसपास आ रहा है, तो मुझे ये कम करना पड़ेगा। और तभी मैं इसमें ना थोड़ा सा पतला वाला गैस्केट इंस्टॉल करूँगा। क्रैंकशाफ्ट प्ले अभी फिर से टेक करते हैं। अभी मेरा है ना अप्रॉक्स 29-30 आ रहा है, तो ये एकदम परफेक्ट है। सभी पिस्टन रिंग का गैप आपको अपोजिट साइड रखना है। कनेक्टिंग रॉड को आपको 35 mm से नट को टाइट करना है। पिस्टन क्लियरेंस है वो हमारा 0 mm टू 0.5 mm के बीच में होना चाहिए, ताकि हमें ना उसमें 70 mm का 0.70 mm का गैस्केट इंस्टॉल कर सके। हमारा परफेक्ट है।
ये दोनों स्प्रिंग को आपको बिल्कुल छेड़ना नहीं है, जैसा है वैसा ही इंस्टॉल करना है। इससे आपका जो रेस है वो मेंटेन होता है। कैमशाफ्ट को आपको क्रैंक के डॉट से मैच करना है, वो इसका टाइमिंग है। यहाँ पे मैंने मिस्टेक किया, जो पुश रॉड है उसको लगाना भूल गया। वो अभी मुझे फिर से गवर्नर निकालना पड़ेगा और ये पुश रॉड डालना पड़ेगा। स्पीड गवर्नर सेटिंग के लिए जो गवर्नर है उसके पीछे की पट्टी है वो अपने साइड खींचना है, और वो जो पुश रॉड है उसको आपको पुश करना है और आपको नट टाइट करना है। काफ़ी इजी सेटिंग है। जो पंप डिलीवरी लीवर है वो स्लो होते हुए जाना चाहिए। एक चीज़ मैंने नोटिस की, जब हमारा है ना टाइपेट अच्छे से टाइट रहता है, मीन्स ना इतना लूज़ नहीं होता है, फिर भी है ना हमारा हेड से ना थोड़ा टिक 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 साउंड आता है, तो वो क्यों आता है? अभी देखो ये न्यू वाले रॉकर कैम है, फिर भी है ना इसमें देखो कितना सारा साइड प्ले है। ठीक है, अभी ये प्ले हटाने के लिए मैं कुछ सिम वॉशर लाया था, हार्डली कुछ 5.5 mm वाले, लेकिन मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ तो वो जा नहीं रहे। तब मुझे दिखा कि हमारा जो सिलेंडर हेड का वॉल है वो थोड़ा से कट है साइड में, और वो कट में ही ना हमारा रॉकर जाके वहाँ पे प्ले होता है। अभी मैं क्या करूँगा, इसको थोड़ा थोड़ा यहाँ पे सैंडिंग करूँगा, यहाँ पे, ताकि ये फिर मैं इसमें ये वॉशर लगा के मैं यहाँ पे इंस्टॉल कर पाऊँ। यहाँ पे
फिर आगे जाके ये स्टील वॉशर है, तो इससे ना हमारा वॉल घिसेगा नहीं, ये उसको प्रिवेंट करेगा। चलो फिर देखते हैं। ये हमारा पुश रॉड है, जो अंदर के साइड हमारा इंटेक वाला लगेगा और बाहर के साइड हमारा एग्जॉस्ट वाला लगेगा। हेड के नट आपको क्रिस क्रॉस पैटर्न में टाइट करना है, और इसका टॉक है हमको 35 mm सेट करना है। वॉल का जो क्लियरेंस है वो हमको 0.4 to 0.5 के बीच में रखना है, तो मैं 0.5 सेट करता हूँ। आप न्यू वॉल और न्यू रॉकर इंस्टॉल करते हैं तो गैप थोड़ा ज़्यादा भी रहेगा तो चलेगा, बाद में आप फिर से सेट कर सकते हैं।
कल रात में मैंने इसका इंजन फिट कर लिया और एक एक्सॉस्ट पाइप लगा लिया, सब कुछ लगा लिया है। अभी सिर्फ इंजन स्टार्ट करना बाकी है। अभी देखते हैं, इसका मैंने टाइमिंग अभी चेक नहीं किया है, इसका इंजेक्टर का टाइमिंग एक बार चेक करना पड़ेगा। एक बार उसे रस्सी से स्टार्ट करके देखेंगे, इसके बाद फिर इसका क्लच हाउसिंग लगाएंगे, क्योंकि इसका इंजेक्टर का टाइमिंग एक बार चेक करेंगे और देखते हैं अगर इसका आइडियल ठीक है तो फिर है ना इसका क्लच हाउसिंग लगाएंगे। अगर इसका आइडियल अगर ठीक नहीं है तो इसका प्लेट निकाल के एक बार गवर्नर के सेटिंग चेक करेंगे। चलो एक बार अभी स्टार्ट करके देखते हैं कि क्या कैसा स्टार्ट होता है फर्स्ट स्टार्ट। आवाज़ तो ठीक लग रहा है। अभी देखते हैं, इसका इंजेक्टर का थोड़ा सा नॉइस लग रहा है मुझे, इसका एक बार सेटिंग करके देखते हैं। अभी इसको 1 घंटे तक मैं 1 से 1.5 घंटे तक उसको चालू रखूँगा। नेक्स्ट पार्ट में हम देखेंगे इसका इंजेक्टर का सेटिंग और क्लच असेंबली का इंस्टॉलेशन। थैंक्स फॉर वॉचिंग।